इसरो ने CMS-03 को किया सक्सेसफुली लॉन्च। इंडिया का सबसे हैवी कम्युनिकेशन सैटेलाइट अब स्पेस में है। अगली खबर, बिलासपुर में दर्दनाक ट्रेन हादसा। पैसेंजर ट्रेन और गुड्स ट्रेन की टक्कर में 11 लोगों की मौत की खबर। इनिशियल रिपोर्ट्स में पता चला है कि एक्सीडेंट की वजह रेड सिग्नल जंप है। फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन ने कहा, इंडिया जल्द ही वर्ल्ड की 3rd लार्जेस्ट इकोनॉमी बन जाएगा। 2014 में जो देश 10th पोजीशन पर था, अब वो तेजी से आगे बढ़ रहा है। आपके क्या विचार है इन खबरों पर? कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और ऐसे ही न्यूज अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करें समाचार स्कूप को।